दोस्तों ये आदमी अपने बच्चे को स्कूल लाने के लिए निकल जाता है, लेकिन ट्रैफिक होने के कारण वह वहीं पर रह जाता है। इस कारण से वह सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से अपने कुत्ते को समझाता है कि वह जाए और उस बच्चे को लेकर आए। फिर क्या कुत्ता वहाँ से निकल जाता है। फिर वो डॉगी अपने मालिक के कहे अनुसार वहाँ से घर से निकल जाता है और अपनी सुपर बाइक को उठाता है दोस्तों, और उसी में वहाँ से उस बच्चे को ला रही थी। दोस्तों आप एनिमल से थोड़ा सा ही प्यार करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक भी कर दें, जिससे कि हम आगे वाली वीडियो और ना सकें। दोस्तों वो डॉगी वहाँ पर सही टाइम पर पहुँच जाता है और वो लड़का उस बाइक को पहचान लेता है और उस सुपर बाइक में बैठ जाता है, पर लोग वहाँ पर उनकी सेल्फी खींच रहे थे। और दोस्तों वो बच्चे को सही टाइम पर पहुँचा देता है। हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट